मिस्टर नकुल प्लीज़ पिकअप द कॉल। नकुल जी को आपको याद कर रहा है, आपसे बहुत ज़रूरी काम है तो आपके पास कॉल लगा रहा है। मिस्टर नकुल प्लीज़ पिकअप द कॉल। नकुल जी आपका कॉल आ रहा है, प्लीज़ अपना कॉल उठाएं। नकुल जी को आपको कॉल कर रहा है, आपसे बात करना चाहता है, प्लीज़ उसका कॉल उठाएं। नकुल जी प्लीज़ पिकअप द कॉल। मिस्टर नकुल प्लीज़ पिकअप द कॉल। नकुल जी को आपको बहुत देर से कॉल कर रहा है, प्लीज़ उससे बात कर लें।